बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको इतनी मज़े की और इतनी अच्छी चीज़ दे रही हूँ, ये आप बनाएंगे और पिएंगे तो आप मुझे दुआएं देंगे। मुझे तकरीबन हो गए हैं 4-5 माह हो गए हैं। अभी उस टाइम सर्दियाँ थी, सर्दियों में मुझे मेरा गला ख़राब हुआ, मुझे खांसी लगी, इतनी ज़्यादा लगी कि मैं पूरा माह मुझे खांसी लगी रही। मैं डॉक्टर के पास भी गई हूँ तो मेरी खांसी ठीक नहीं हुई दवाइयाँ ले लेकर। तो ये मैं जो है ये मैंने कहवा पिया है, तो इस कहवे से मुझे इतना सुकून आया, इतना आराम आया कि मैं फौरी ठीक हो गई हूँ। ये मैंने तकरीबन 3 दिन बना के पिया है, एक एक कप। ये मैंने ले लिया है अदरक का 1 इंच का टुकड़ा, और ये 3 जवे मैंने लहसुन ले लिया है, और ये जो है दालचीनी का टुकड़ा ले लिया, और ये मैंने गुड़ ले लिया है। इसमें गुड़ डालना है, चीनी नहीं डालनी। ये 2 कप मैंने पानी ले लिया है, इसकी जो है चूल्हे पे मैंने चढ़ा लिया है, इसको मैंने आग जला लिया है नीचे। तो अब मैं इसमें ये अदरक का टुकड़ा और ये लहसुन, ये दालचीनी और ये गुड़ इसमें डाल दिया है। ये पक के 2 कप पानी डाला है, 1 कप जब रह जाए तो इसको छान के इसको पी लेना है आस्ता आस्ता आराम से। तो आप यकीन करें, ये आप एक दफ़ा बनाएं, आपको पता चल जाएगा कि आप अभी तकरीबन 1 माह या 2 माह बाद सर्दी आ जानी है। तो सर्दी आएगी तो गले भी ख़राब होंगे, खांसी भी लगेगी। तो ये आप ज़रूर सर्दी से पहले ही बना के पी लें और बच्चों को भी पिलाएं, तो आपको सुकून आ जाएगा, दवाइयों की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये देखें 2 कप मैंने पानी डाला था और 1 कप रह गया। तो इसका कलर देखिए कितना प्यारा बना है, और इसका जायका भी बहुत मज़े का है। तो आप जब पिएंगे आपको पता चलेगा कि ये कितनी टेस्टी चीज़ है और कितना हेल्दी है। और ये भी है कि ये समझो कोई रेमेडी है। तो चूल्हा मैंने बंद कर दिया है, और ये जो है कहवा तो 1 कप है, पर मेरे पास जो है ना, मैंने छोटे कप ज़रा रखे हैं, तो ये मैं बच्चों को दूंगी। तो मैं छोटे कप जो हैं 2 रखे हैं, दोनों में डालूंगी। ये ऐसे में डाल लूँगी, छानने की ज़रूरत ही नहीं है इसमें। ये देखिए छोटे 2 कप बन गए हैं, और बड़ा जो कप है वो 1 कप बनेगा, और इतना टेस्टी, इतना मज़े का होगा। और मज़े का छोड़ें, जो इसका असर है वो आप देखें, एक दफ़ा बना के आपकी खांसी जो है वो ख़त्म हो जाएगी और गला ठीक हो जाएगा बिल्कुल। तो मेरी रेसिपी ट्राई करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अपनी दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।